हेलो दोस्तों, राधे राधे। तो आज हम आपको बताएंगे जो लोग खांसी जुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आज हम उनको घरेलू नुस्खा बताएंगे। घरेलू नुस्खा क्या है? एक तुलसी का पौधा, उससे अनेक फायदे होते हैं। तुलसी के पत्ते को आप 7 से 10 तुलसी के पत्ते लें और 1 इंच टुकड़ा या थोड़ा सा टुकड़ा आप अदरक का लें और 2-3 काली मिर्च लें। इनको कैसे बनाना है काढ़ा आपको मैं बताता हूँ। 1 गिलास पानी लेना है और 1 गिलास पानी में इनको सबको कूट के डाल देना है और जब तक उबालना है जब तक वो आधा गिलास में रह जाए। आधा गिलास रह जाए फिर आप इसको आराम से बैठ के सिप सिप करके पी सकते हैं। तो इससे आपको गले की खराश में आराम मिलेगा और खांसी जुकाम में बहुत आराम मिलेगा। जय हिंद, जय भारत।